हूँ जयपाल गजर। यहाँ पर देखिए ये कितना लंबा सा पाइप, मतलब कि ये क्या ना, ये एक पाइप का जो टुकड़ा होता है वो होता है 20 फीट का। सोचो कि गजर 5 टुकड़ा लगेंगे तो कितना होगा, तो गजर पूरा 100 फीट होगा। यानी कि ना लंबे 100 फीट के एक लंबे से जोड़ के चलना, मतलब कि एक छोटे से पतले पाइप। एक बार इसका ना साइज देखो गजर कितना छोटा। सोचो इसके अंदर एक हैंड से बोले तो क्या इस हैंड तक इसकी हमारी जो आवाज़ तो इसके अंदर बोलते हैं वो पहुंच पाएगी या पर नहीं। तो आज की वीडियो में यही देखने वाले, तो वीडियो को तो लाइक करें, चैनल को तो सब्सक्राइब, फटाफट से शुरू कर दें। इस हैंड पे आ चुका हूँ, देखो गजर कैमरा मैन है वो वहाँ पर जा चुका, तो वहाँ से ना वो आवाज़ लगेगा और देखते हैं क्या इस वाले पाइप के अंदर आवाज़ आती है या पर नहीं। हेलो, हाँ हेलो, आवाज़ आ रही है? आ रही है। यहाँ पर भी आ रही बहुत ज़्यादा। अबे गाना का गाना, नहीं गाना आता। अबे कुछ भी गा दे, सब्सक्राइब के लिए बोल। सब्सक्राइब कर दो गाइस, वैसे तू लाइक भी कर दो। गजर वहाँ पर देखो उतनी दूर है, फिर भी यहाँ पर देखिए कितनी अच्छी तरीके से जो आवाज़ है वो आ रही है। अबे फुल आवाज़ आ रही है ना? हाँ आ रही है। आज का वीडियो आपको कैसा लगा? अच्छा लगा तो प्लीज वीडियो को तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब। हम मिलते हैं इसकी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।